अरे नो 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 नो, यहाँ पे तो ऑटो रिक्शा और स्कूटर का एक्सीडेंट हो गया दोस्तों। नो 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 नो, अब हमारी ये गाड़ी कैसे रास्ता क्रॉस करेगी? ये देखो हमारा कितना सारा सामान है जो हमें उस पार लेके जाना है। अरे अब तो हमें किसी की मदद लेनी पड़ेगी। चलो जल्दी से हम इस जेसीबी के सहारे दोस्तों इस सारे सामान को जल्दी से साइड कर देते हैं। चलो चलो चलो, जल्दी जल्दी साइड कर दो सारे सामान को, ताकि हमारी ट्रेन जा सके यहाँ से। चलो, हमने सारा रास्ता साफ कर दिया है दोस्तों, अब हमारी गाड़ी दूसरे पार जा सकती है। चलो जल्दी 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 हमारी गाड़ी चली जाए यहाँ से। चलो चलो चलो, ये देखो ये देखो, अरे चली गई है तो चलो। अरे दोस्तों हम तो भूल ही गए, आज बेबी का बर्थडे है। चलो इसके लिए कुछ तोहफे लेके आते हैं जल्दी से मार्केट चल के। हेलो दुकानदार, क्या तुम हमें कुछ टॉयज़ गिफ्ट कर सकते हो जो हमें अपने बेबी को गिफ्ट में देने हैं? हाँ, यहाँ पे बहुत सारे टॉयज़ रखे हैं, इसमें से कुछ भी ले लो। चलो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं ये वाला टॉय, ये देखो कितना सुंदर है ये तो। चलो इसको चला के देखते हैं। अरे वाह, ये तो बड़ा सुंदर टॉय है दोस्तों। चलो चलो चलो, इसको हम अपने बेबी के लिए रख लेते हैं अपनी इस बास्केट के अंदर। चलो नेक्स्ट टॉय देखते हैं। अरे ये नेक्स्ट टॉय है हमारे पास, ये ऑटो रिक्शा। ये देखो कितना सुंदर लग रहा है ये ऑटो रिक्शा हमारा। चलो इसको चला के देखते हैं। हाँ, ये ऑटो रिक्शा तो बिल्कुल ठीक है। चलो इसको भी हम अपने कलेक्शन में रख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास ये डॉल। देखो दोस्तों कितना अच्छी लग रही है डॉल। चलो इसको टेस्ट करते हैं कैसे चलती है। अरे ये तो बड़ी सुंदर डॉल है दोस्तों, ये देखो, वाह कितनी सुंदर लग रही है डॉल। चलो इसको भी रख लेते हैं अपने कलेक्शन में। अरे यहाँ पे तो बंदूकें भी हैं इतनी सारी। चलो देखते हैं कौन सी कैसे चलती है। वाह ये देखो, और ये वाली कैसे चलती है? ये देखो कितनी बड़ी बंदूक है ये वाली। अरे ये देखो इसने फायरिंग करी है, और इसका पीछे भी ट्रिगर है यहाँ पे, ये देखो। वाह ये देखो, और एक और गन है यहाँ पे दोस्तों, ये देखो। वाह वाह दोस्तों, मुझे तो इसमें से ये वाली पसंद आ रही है। चलो इसको रख लेते हैं अपने कलेक्शन में, ठीक है। अरे यहाँ पे तो एक खरगोश भी है, कितना सुंदर खरगोश लग रहा है दोस्तों। लगता है बेबी को ये बड़ा पसंद आएगा। चलो इसको चला के देखते हैं कैसे चलता है। अरे वाह ये देखो कितना सुंदर खरगोश है ये तो बेबी को बहुत पसंद आएगा। चलो रख लेते हैं। और यहाँ पे एक छोटा भीम का लट्टू भी है दोस्तों, इसको भी तो चला के देख लें कि ये कैसा चलता है। चलो, वाह ये तो बेबी को बहुत पसंद आएगा दोस्तों। ये देखो कितना सुंदर है ये वाला हमारा। चलो इसको भी रख लेते हैं अपने कलेक्शन में। अरे यहाँ पे तो एक छोटा सा बच्चा साइकिल चला रहा है। ये देखो दोस्तों कितनी सुंदर साइकिल है छोटे बच्चे के पास। ये देखो ये देखो, अरे ये तो बड़ा सुंदर टॉय है दोस्तों, ये तो बड़ा पसंद आएगा बेबी को। और यहाँ पे तो एक एलिफेंट भी है। चलो इसको चला के देखते हैं ये कैसे चलता है दोस्तों। ये देखो, अरे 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 वाह, ये तो कितना सुंदर एलिफेंट है, म्यूज़िक वाला। वाह, चलो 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 चलो, इसको भी रख लेते हैं हम अपने बेबी के बर्थडे के लिए। चलो ये दोस्तों देखो, आज हमने बेबी के लिए कितने सारे गिफ्ट लिए हैं। चलो अब मैं घर जाता हूँ और बेबी को गिफ्ट में देता हूँ। बाय बाय।